ये है कौवा। आप इसे रोज देखते होंगे, लेकिन क्या आप जानते हैं कि यह एक फ्लाइंग जीनियस है? जी हाँ, यह अपनी चोंच और पंजों का इस्तेमाल औजारों, टूल्स की तरह करता है। यह ट्रैफिक लाइट का इंतजार भी करता है। ये सड़कों पर नट्स, सूखे मेवे गिराकर गाड़ियों से तुड़वाते हैं और फिर ग्रीन लाइट होने पर आराम से खा लेते हैं। कौवे इंसानों के चेहरे याद रखते हैं। अगर किसी ने उन्हें नुकसान पहुंचाया हो तो वे उसे सालों तक पहचान लेते हैं। ये अपने दोस्तों और दुश्मनों को अलग अलग आवाजों से पहचान कर बुलाते भी हैं।